हेलो गाइस, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आई एम किरण ठाकुर एंड यू आर वाचिंग माय चैनल मेडिस्पैट ऑफ वे। तो गाइस, आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेके आई हूँ बहुत ही बेस्ट वीडियो होने वाली है, जिसका कि इंतज़ार शायद आप सभी को होगा। आप में से कुछ लोगों को भी हो सकता है। जैसे कि आजकल मौसम चल रहा है, सभी को कफ़, कोल्ड, खांसी, जुकाम सबको हो रहा है और ये आम सी बात है। जाहिर सी बात है, कोई कोरोना नहीं है कि सारे सोच के बैठे कि हमें कोरोना हो गया है। कि मौसम कितना चेंज हो रहा है, कभी गर्मी हो रही है, कभी बारिश हो रही है। इस वजह से जो ह्यूमिडिटी है वो ज़्यादा बढ़ चुकी है। उस वजह से मौसम चेंज होने की वजह से आपको ये दिक्कत आ रही है। और ज़्यादातर दिक्कत उन लोगों को आती है जिनकी इम्यूनिटी थोड़ी सी वीक है, मैं बोलूँ जो कि स्ट्रॉन्ग नहीं है। और अपनी डाइट में आपको क्या क्या इंक्लूड करना है जिससे आपकी इम्यूनिटी अच्छी हो, वो तो आप सभी जानते ही हो। बहुत सारे डाइटिशियंस, बहुत सारी वीडियोस आप देख सकते हो, डॉक्टर से पूछ सकते हो, आपको यही बताएंगे कि आप फ्रूट्स ऐड करें, जूसेस ऐड करें, ग्रीन वेजीज ऐड करें, और भी बहुत सारा कुछ बताते हैं। कोई भी डॉक्टर से ले लो चाहे डाइटिशियन ले लो, पर जो मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ वो है मेरी अपनी जो बोलते हैं ना सीक्रेट जो टी होती है, वो मेरी अपनी रेसिपी है। तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि कैसे आप घर बैठे बैठे एक चाय से, एक टी से अपने आप की जो आपकी इम्यूनिटी है उसको बूस्ट कर सकते हैं। और दो दिन के अंदर अंदर ही आप किसी भी तरह का आपको खांसी, जुकाम, कोल्ड हो रहा है, आपको ऐसा लग रहा है कि आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस आ रही है या फिर कुछ काम करने का मन नहीं कर रहा है, एनर्जी लो है, तो इस टी से ही सब कुछ सही हो जाएगा। कोई मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है, कोई किसी भी तरह की अगर आप मेडिसिन ले रहे हैं कफ कोल्ड की, तो उसे जब ये आप ट्राई करेंगे तो ना लें। 2 दिन आप इसको पी के देखें। आपको सुबह एक टाइम लेना है, एक टाइम आपको शाम को लेनी है। टी ही है। और ये टी बनेगी कैसे, तो वो अब हम चलते हैं किचन में और देखते हैं कि आपको कैसे बनानी है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको एक ऐसा वेसल ले लेना है, एम्प्टी बर्तन कोई भी ले लेना है, उसमें आपको 1.5 गिलास पानी डालना है, राइट। अब हम इसके बाद देख लेते हैं कि हमारे पास इंग्रेडिएंट कौन कौन से हमने यूज़ करने हैं। तो मैं आपको दिखा दूँ जो हमारे इंग्रेडिएंट यूज़ होंगे। वो है यहाँ पे जो है, ये मेरे पास काली मिर्च पाउडर है, ये 1.5 पिंच होगा, 1 से 1.5 पिंच इतना लेना है। 2 से 3 काली मिर्च लेंगे आप, उसे कूट लेंगे। ये मेरे पास बनस्का है, जैसे कि आप जानते हो, जिन्हें ना पता हो मिल जाए तो ठीक है, मेरे पास था पड़ा हुआ तो मैं डालती हूँ। ऑप्शनल है, डालना चाहे तो ठीक है, सबके पास नहीं मिलता है। अगर आपको किसी पंसारी से मिल जाए तो बढ़िया है। 2 हमने इलायची लेनी है, ये 2 हरी इलायची हैं। और यहाँ पे ये मेरे पास है मुलेठी, जिसे कि मैंने कूट लिया है, और कूट के ऐसे ऐसे मैंने इसके फ्लेक्स टाइप, अच्छे से कूटती नहीं है, ये पाउडर नहीं बना मुझसे, तो मैंने ऐसे फ्लेक्स टाइप रखे हैं इसके। यहाँ पे हमारे पास है कूटा हुआ अदरक आप अगर 2 पीपल के लिए बना रहे हो तब तो इनफ है ये। अगर थोड़ा सा अदरक का आप क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हो, वो डिपेंड करता है, ज़्यादा ही कफ है अगर तो। यहाँ से हमारे पास 2 से 3 लौंग है, ये लेनी है आपको। अब आपको करना क्या है, ये सब कुछ मिक्स करके आपको सबसे पहले 1.5 गिलास पानी में डालना है। अब जैसे कि आप देख ही सकते हो, मैंने लौंग भी कूट ली है और मैंने इलायची भी कूट ली है। तो इन सबको हम एक एक करके मिक्स करेंगे इसमें। सबसे पहले हम अदरक डाल देते हैं। एक साथ आप सब कुछ डाल सकते हो, मिक्स ही होना है वैसे भी इसको, तो आप एक साथ डाल सकते हो। अब इन्हें आप एक साथ कम से कम 10 मिनट तक आप इसे इतना उबालोगे कि इसकी क्वांटिटी हाफ गिलास ही बचे। उसमें ही आप चाय पत्ती डालेंगे और अपना शुगर अगर शुगर ऐड करना चाहे तो शुगर ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे और उसके बाद आप अपनी इससे चाय बनाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसे उबलते 10 मिनट से ऊपर हो चुके हैं। और अगर मैं आपको दिखा दूँ तो देख सकते हो आप इसका कलर कैसा है, कलर आप देख सकते हैं। तो अब हमें करना क्या है, 10 मिनट इसे हो चुके हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा ऐड करेंगे चाय पत्ती, इतनी सी आप चाय पत्ती इसमें ऐड करेंगे। इसे भी आप 2 मिनट तक उबलने देंगे। चाय पत्ती डालने के बाद अब आप इसमें ऐड करेंगे शुगर आप अपने अकॉर्डिंग, जैसे कि 2 बंदों के लिए बना रहे हो तो इतनी शुगर तो लगी जाएगी। 1 चम्मच आप इसमें शुगर ऐड करेंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लें, 2 मिनट तक उबलने दें। अब इसे 2 मिनट हो चुके हैं उबलते वक्त, तो ये चाय हमारी हाफ़ बन के रेडी हो ही चुकी है। अब हमें ऐड करना है इसमें मिल्क, थोड़ा सा हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे। और इसे हम जैसे हम अपनी नॉर्मल चाय बनाते हैं वैसे ही हम इसे उबालेंगे कम से कम 2 मिनट और।
अब जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी जो टी है वो उबल चुकी है। तो अब 2 मिनट से ज़्यादा इसे हो चुका है और जो टोटल टाइम जो हमें लगा है इसे बनाने के लिए वो है कम से कम 12 मिनट। आपको अच्छे से उबलने देना है जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं, तभी जो उनका अरोमा होगा, जो उनके अंदर बेनिफिट्स होंगे जितने भी, वो निकल के बाहर आएंगे, पानी में घुलेंगे। उसके बाद ही आपकी चाय जो है ये इम्यूनिटी बूस्टर टी बनेगी, राइट। अब हम कर देते हैं गैस की फ्लेम को बंद। तो हमारी जो टी है, इम्यूनिटी बूस्टर जो हमारी टी है वो बनके रेडी हो चुकी है। अब जैसे कि आप सभी ने देख ही लिया है कि हमने टी कैसे बनानी है, किस तरह बनानी है। तो अब मैं आपको बता दूं कि इस टी को कौन कौन ले सकता है। इस टी को बच्चों से लेकर बुज़ुर्गों तक सभी ले सकते हैं, कि कोई भी बीमारी है, आपको कुछ भी है, हाँ जिसे डायबिटीज़ है वो इसमें शुगर ना ऐड करे, बाकी विदाउट शुगर आप इसे ले सकते हैं। कोई भी ऐड कर सकता है अपनी डाइट में। कफ कोल्ड कुछ भी हो रहा है, आप सिर्फ 2 दिन इस्तेमाल करेंगे, 2 टाइम। एक बारी आपने सुबह लेनी है, एक टाइम आप शाम को ऐड करेंगे, सिर्फ 2 दिन। और 2 दिन में ही आपको जितना मर्जी कफ है, जितना मर्जी खांसी जुकाम है, कुछ भी है, सब में कम से कम 80% तक आपको रिलीफ होगा। जब 80% रिलीफ आपको 2 ही दिन में मिल जाएगा तो तीसरे दिन यार एक और बारी ऐड कर लेना क्या ही जाता है, क्यों। तो आशा करती हूँ कि आज की जो वीडियो है आपको पता चल गया होगा, मीन्स पसंद आई होगी। जो भी मैं आपके लिए ये एक अपनी इम्यूनिटी बूस्टर, मेरी ख़ास ये बोलते हैं ना एक स्पेशल एक टी होती है सबकी, तो जो मेरी स्पेशल टी है जिस तरह मैं बनाती हूँ सर्दियों में, तो खासकर मैं इसे डेली रखती ही हूँ। अपने हस्बैंड को, अपने बच्चों को ज़रूर देती हूँ, अपने और मेरे जो फैमिली मेम्बर्स हैं उन्हें भी पिलाती हूँ। तो मैं चाहती हूँ कि आप भी अपनी फैमिली का, अपने बच्चों का ध्यान रखें। अगर किसी को भी कफ़ कोल्ड या कुछ भी ऐसी लू लगने जैसी जो मेरी रिसेंट वीडियो है उसे भी आप देख सकते हैं, क्या क्या प्रिकॉशन करने हैं उसमें भी बता रखा है। और आज की जो वीडियो है, अगर आप कफ़ कोल्ड भी काफ़ी लोगों को हो रहा है तो उस वीडियो में कवर नहीं कर पाई थी क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, राइट। तो अलग से मैंने आपके लिए एक वीडियो लाई है। तो आशा करती हूँ कि समझ ही गए होंगे आप। जैसे जैसे मैंने आपको बताया है, आप वीडियो को बार बार स्किप कर करके देख सकते हैं कैसे बनाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, राइट। तो मैं मिलूँगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना, अपनी फैमिली का, अपने बच्चों का ध्यान रखें। पता ही है आपको कोरोना धीरे धीरे बढ़ रहा है, बट इतनी टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। अगर आपकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी है, इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है, तो आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। बट हाँ, डरने की ज़रूरत का मतलब ये नहीं कि आप मास्क उतार के घूम रहे हो, हाँ कोरोना तो हमारा कुछ नहीं कर सकता, हमारी तो इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है। नहीं, ऐसा नहीं करना है। मास्क वियर करें, आप अपने हाथों को बार बार सैनिटाइज़ करें। पहले भी बोल चुकी हूँ, किसी सैनिटाइज़र की ज़रूरत नहीं है, किसी भी साबुन से धोएं, बट धोएं ज़रूर, ठीक है। तो मैं मिलूँगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना, अपनी फैमिली का ध्यान रखें। टिल देन बाय बाय, टाटा, नमस्कार।